हेलो फ्रेंड, हमारे पास टून बॉक्स का ब्लूटूथ स्पीकर आया हुआ है। इसके अंदर दिक्कत ये है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है। ऑन तो हो रहा है मगर इसका साउंड नहीं आ रहा है। देखिए फ्रेंड, देखिए ऑन हो गया पर साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। सबसे स्पीकर इसका चेक करेंगे। सबसे पहले मल्टीमीटर को बीप पर सेट करेंगे, उसके बाद इसको चेक करेंगे स्पीकर को। देखिए फ्रेंड, कोई बीप नहीं आ रही है। स्पीकर ये ख़राब हो चुका है। चल दूसरा स्पीकर लगा कर चेक करते हैं। Celebrate the music with Tunebox.